बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने चैनल हानिया हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में अपने तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम कहती हूँ और खुश आमदीद पेश करती हूँ। उम्मीद करूँगी मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आप लोगों से सबसे पहले तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग मेरे चैनल की हौसला अफजाई कीजिए, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सराहा करें और जिन मेरे दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें तमाम अपडेट्स के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए, ताकि मैं जितनी भी हेल्थ से रिलेटेड और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो अपलोड करूं वो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें और आप मेरे अच्छे अच्छे नुस्खों से मुस्तफ़ीद हो सकें। और मैं अपने दोस्तों की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ जो कि मेरे चैनल को सराह रहे हैं, मेरे चैनल की हौसला अफजाई कर रहे हैं। मज़ीद हौसला अफजाई के लिए आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, वो इसी तरीके से पॉसिबल है जब आप मेरे चैनल को लाइक करेंगे। आप मेरे चैनल को अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही डिफरेंट लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही ये टॉपिक भी हमारा एक कॉमन सा है, यानी कि हर तीसरे बंदे में ये शिकायत आम पाई जाती है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे खराटों के मतलब। जी हाँ, खराटों का आना एक यही समझ लें एक फितरी अमल है। फितरी अमल कुछ इस तरीके से है कि बाज़ इंसान अपने आप को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब वो नींद की वादियों में चले जाते हैं तो उन्हें कुछ पता नहीं चलता कि वो किस कदर ऊंची आवाज़ में खराटे ले रहे हैं और उनके खराटों की आवाज़ जो है वो उनके साथ वाले रूम में भी गूंज रही होती है। और अक्सर बीवियाँ ऐसी हैं जिन्हें अपने शौहर से इस चीज़ की बहुत ज़्यादा शिकायत होती है और ये हकीकत है दोस्तों, खराटे जो हैं उन पे अपना काबू नहीं होता। इसकी वजूहात हैं, जी हाँ, इसकी भी वजूहात हैं। ये दो तरह के मतलब अफराद होते हैं, जिनमें एक तो ये अफराद ऐसे हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये एक नागवार सी कैफियत है जो कि इस तरीके से वाक़या हो तो हमें बहुत ही अजीब लगती है और जब हम सुबह उस बंदे से बात कर रहे होते हैं तो उसको शर्मिंदगी फील होती है। इस शर्मिंदगी से छुटकारे के लिए आज मेरे पास एक बहुत ही लाइट सा, बहुत ही हैवी इफेक्ट रखने वाला नुस्खा है। छोटा सा वो आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊंगी कि इसमें दो तरह के मरीज़ होते हैं। एक तो ऐसे होते हैं जो कि असाबी मरीज़ हैं और एक होते हैं जो गनूदी मरीज़ हैं। जी हाँ, असाबी मरीज़ कुछ इस तरीके से कि वो अफराद जो कि थोड़ी सी असाबी तहरीक या उनके उज़लात जो हैं थोड़े से इनके अंदर तहलील पैदा हो जाए तो ये आपस में जुड़े रहते हैं और इस तरीके से इनको खराटे इतने ज़्यादा नहीं आते। लेकिन वो अफराद जो गनूदी तहरीक में होते हैं इनको जो है बहुत ज़्यादा खराटे आते हैं और इनके जो इस तरीके से इन पर गनूदगी छाती है कि जैसे सर में दर्द हो, आंखों का बहुत ज़्यादा बोझल हो जाना, ब्लड प्रेशर का हाई होना। और जब वो नींद की वादियों में जाते हैं तो उनके लिए एक खराटों का अमल जो है ये एक डेफिनेटली आम सी बात हो जाती है। तो दोस्तों, इसको दूर करने के लिए आज मेरे पास एक ज़बरदस्त नुस्खा है। नुस्खा बहुत ही इफ़ेक्टेबल है, इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि आपने करना क्या है। दोस्तों, आपने लेना है खुशक धनिया। जी हाँ, खुशक धनिया लेना है, आपने सफ़ेद ज़ीरा लेना है और इलायची लेनी है। इन तीनों चीज़ों को आप हम वज़न ले लीजिए। जी हाँ, यानी कि अगर आप 2 चम्मच खुशक धनिया ले रहे हैं तो साथ ही आप पिसी हुई सब्ज़ इलायची को आप पीस लीजिए, छिलकों समेत आप उसको पीस लीजिए। वो भी उसका पाउडर आपके पास 2 चम्मच होना चाहिए। आपने करना ये है कि सफ़ेद ज़ीरे को भी आपने पीस लेना है। इन तीनों चीज़ों को पीस के हम वज़न आप रख लीजिए और सोने से पहले 1 चम्मच डेली आप पी लीजिए। दोस्तों, एक तो ये गर्मी में आपके लिए बहुत ज़्यादा मौसर है, आपको ये ठंडा रखेगी, आपके अंदर ठंडक पैदा करेगी, गर्मी खुश्की पैदा नहीं होने देगी। और आप बिलीव कीजिए कि इसका जो है 15 दिन इस्तेमाल आप कर ले, डेफिनेटली आपको 100% इससे जो आपको फ़र्क हासिल होगा और खराटे आपको कभी आएंगे ही नहीं और आप खुद हैरान रह जाएंगे कि ये डोज कितनी हैवी है। और मैं उम्मीद करूंगी कि आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक ज़रूर करेंगे और दोस्तों में शेयर भी करेंगे। कल मिलूंगी एक नई इफेक्टेबल वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।